أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقطة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إنا نسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء حزوننا وذهاب همومنا اللهم ألهمنا رشدنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا سب سے پہلے تو آپ سب کو خوش آمدید اس کلاس میں اور اللہ تعالیٰ آپ تمام نوجوانوں کو اور بچوں کو جو دین کی طلب اور کوشش ہے اس میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے اور آپ کی جو کاوشیں ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے خاص کر اللہ تعالیٰ نے سید مودودی رحمہ اللہ جو عصر نو کے ایک مجدد رہے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے اس صدی میں دین کی تجدید کا کام لیا اللہ تعالیٰ ان کی قبر مبارک پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے جن سے اللہ تعالیٰ نے اتنا کام لیا کہ وہ شمع جلی جس کی روشنی آج تک یہاں تک پہنچ رہی ہے اور آج بھی نوجوان بڑے بوڑھے بچے سب لوگ دین سیکھ رہے ہیں اور پوری دنیا میں خاص کر جب ہم قرآن کی بات کرتے ہیں تو پوری دنیا میں جب بھی قرآن پڑھا اور سمجھا جاتا ہے اس میں سب سے آسان قرآن کی جو فہم ہے وہ تفہیم القرآن سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی سمجھی جاتی ہے اردو میں بھی اور اس کے انگریزی اور دوسری زبانوں میں ترجمے بھی ہو چکے ہیں اور میں ذاتی طور پر بھی جب جمعیت میں ہوتے تھے تو تب تفہیم ہمیں پڑھائی جاتی تھی ہم پڑھتے تھے اس وقت ایک کام سمجھ کے پڑھتے تھے تو کچھ خاص سمجھ میں آتی نہیں تھی تو اب جب اس کو ایک تجسس سے کیوروسٹی سے پڑھتے ہیں تو اگر ساری تفسیریں سامنے رکھی جائیں تو جس سے بات سب سے آسانی سے سمجھ میں آتی ہے نا تو وہ تفہیم القرآن ہوتی ہے اکثر اوقات اس کے بعد بیان القرآن ڈاکٹر اسرار احمد کی پھر دیوبند کی علماء کی فی ظلال القرآن آ جاتی ہے مصر کی علماء کی اخوان المسلمون کی تو اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں قبول فرمائے اور آپ سب کو ان کوششوں میں استقامت عطا فرمائے اور ان تمام مرحلوں سے گزر کر دین کا صحیح فہم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ حق اور اللہ رب العزت کی جو ذات ہے اس کے ساتھ ہماری لویالٹی اس کے ساتھ ہمارا خلوص اس کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے وہ ہمیشہ سب سے بالا تر رہے
हमारी कोई ज़ाती ख्वाहिश, हमारी कोई ज़ाती पसंद नापसंद, या कोई भी ग्रोह या किसी के साथ भी ऐसी मोहब्बत के जो अल्लाह ताला की मोहब्बत के आड़े आए, अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे। अब जहाँ तक क्लास की बात है, आपको ज़बीउल्लाह भाई ने बता दिया है, वो स्टार्ट करने से पहले ये समझ लें कि यहाँ पे अल्लाह ताला का एक निज़ाम है कि मुझे यहाँ खड़ा कर दिया, आपको यहाँ बिठा दिया, वरना ना मैं मुफस्सिर हूँ, ना आप लोगों में से कोई है, ना मैं आलिम हूँ, ना आप में से कोई है, हम सब तालिबे इल्म हैं। तो अगर जो कुछ भी हम यहाँ पे सीखेंगे वो वक्त के साथ साथ उम्र से मैं आप सब बड़ा होने की वजह से कुछ मौका मिला होगा सीखने का, बाकी इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, तो हम सब मिल के सीखेंगे। जो मैंने सीखा है मैं कोशिश करूँगा आपको बताऊँ, और जब मैं आपको बताऊँगा आपके साथ मिल के, तो मैं अल्लाह ताला इंशाल्लाह मुझे भी सीखने का और समझने का ज़्यादा मौका देगा, तो उसमें अगर कोई गलती हो जाती है, कोई कमी रह जाती है, तो अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमाए और आप सबको भी समझ अता फरमाए कि उसमें हिस्सा डाल सके। अच्छा, तो अब कुरान अमूमन ये होता है कि क्लास अक्सर तलबा हैं यहाँ पे, तमाम ही बल्कि तलबा हैं, तो कुरान ऐसे हम सीखते हैं कि, या वैसे आम एजुकेशन की बात करें तो हमें एक निसाब दिया जाता है और हमें होता है कि एक सबक है उसको पढ़ना है, याद करना है और उसमें से इम्तिहान देना है ताकि हम पास हो जाएं, अगले स्टेप पे चले जाएं, तलबा की आदत बन चुकी होती है। ये जो निज़ाम है ना, जो जिसमें सब लोग साइलेंट कर लें फ़ोन, जिसमें हम सबको आदत पड़ चुकी है, इसमें ये होता है कि यूनिफॉर्मिटी आती है। शुमाइल, यूनिफॉर्मिटी क्या होता है? स्कूल में यूनिफॉर्म पहन के जाते हो ना, यूनिफॉर्म होता है सबका एक जैसा, वो यूनिफॉर्म ड्रेस होता है, एक जैसा लिबास। यूनिफॉर्म थॉट क्या होगी? एक जैसी सोच। यूनिफॉर्म सिटिंग क्या है? यूनिफॉर्म चेयर्स हैं, आप सबकी चेयर्स एक जैसी हैं, ठीक है। यूनिफॉर्म डायरीज, आप सबकी डायरीज एक जैसी हैं। यूनिफॉर्म, यूनि सिंगल, फॉर्म शेप, बिल्कुल सब कुछ एक जैसा होता है। तो ये जो आपका एजुकेशन सिस्टम है ना, ये यूनिफॉर्म बनाता है आपको, लिबास भी एक जैसा बनाता है, सोच भी एक जैसी बनाता है। तो इस तालीमी निज़ाम में अक्सर जब छोटा बच्चा होता है तो वो उसके अंदर क्यूरोसिटी होती है। आप दो बच्चों को मिट्टी, तीन या चार बच्चे हो ना, छोटे अभी स्कूल ना गए हो, उनको आप कहें मिट्टी से खेलो या मिट्टी के घरौंदे बनाओ, गारे के बच्चे बनाते हैं, तो हर बच्चा मुख्तलिफ बनाएगा, कोई रेलगाड़ी बनाएगा, कोई पहाड़ बनाएगा, कोई घर बनाएगा, उसके अंदर से रास्ता निकालेगा। लेकिन आप उसी तरह का गारा दें और वो दसवीं के बच्चे को दें, दसवीं के बच्चे को जो स्कूल जा चुका हो, एक क्लास में हो, दसवीं के बच्चों को आप गारा दें और उनसे कहें कि इनसे खेलो, आप देखेंगे कि ज़्यादातर बच्चे एक जैसी चीज़ें बनाएंगे। तो क्या हुआ कि वो जो बच्चों की अलग अलग सोच थी ना, वो एक यूनिफॉर्म होगी। उससे क्या हुआ, ये मैं आपको समझा इसलिए रहा हूँ कि इस तालीमी निज़ाम से गुज़र के ही आपने आगे निकलना है और फिर तब्दीली लानी है ना। तो हुआ क्या कि वो एक जैसी सोच हो गई, तो जब एक जैसी सोच हो गई तो वो पैरोकार तो बनेगा, पैरोकार तो बनेगा, कायद नहीं बन सकता, ठीक है। लेकिन इस्लाम क्या है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पैगाम लेकर आए थे कि ऐ मक्का वालों, यहाँ पर ला इलाहा इल्लल्लाह चलेगा, और ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे नहीं चलेगा कि मैं अपनी अपनी नमाज पढ़ूं, ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे चलेगा कि हुकूमत और तलवार हमारे हाथ में होगी, जो अल्लाह का हुक्म होगा वही चलेगा। अल्लाह का हुक्म है काबा के अंदर बुत नहीं होंगे तो नहीं, ख़त्म। अल्लाह का हुक्म है कि नमाज ऐसे पढ़ी जाएगी तो ऐसे पढ़ी जाएगी। अल्लाह का हुक्म है कि सब लोग ज़कात देंगे, जो भी मुसलमान है, जो मुसलमान नहीं है वो फ़दिया देंगे, टैक्स देंगे, हुक्म है, हुकूमत। इस्लाम क्या है? हुकूमत, क़यादत। तो बदकिस्मती से हम जो इस निज़ाम में रह रहे हैं, वो अंग्रेज़ के जाने के बाद बस चल रहा है, अभी तक हमें मौका नहीं मिला। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत कोई मायूसी की बात है, अभी तक हमें मौका नहीं मिल रहा। हम आहिस्ता आहिस्ता ऐसे लोग आ रहे हैं
जो ऐसे सारे उस निज़ाम से हटकर यहाँ पर बैठे हैं कुछ सीखने के लिए। तो कुरान से आपने जो सीखना है ना, वो उस तरह का सीखना नहीं होना चाहिए जैसा आपका एक आम क्लास का कॉन्सेप्ट है। अब आम क्लास का कॉन्सेप्ट क्या है कि मैं आपको कहूँ कि अलम तरह कैफ़ा फ़ाला रब्बुका बिअसहाब अल्फ़िल, चलें जी सब लोग याद करें। हाँ जी, तर्जमा बताएं, सब लोग भी याद करें। क्या तुमने नहीं देखा कि हमने हाथी वालों को, क्या सबको याद हो गया जी? टेस्ट दें, ठीक है, और मार्क्स दे दें तो आपको सबको याद हो जाएगा। लेकिन वो क्या होगा कि यूनिफॉर्म हो जाएगा, ठीक है, वो इसी एजुकेशन सिस्टम में आ जाएगा। कुरान क्या करता है, वो सिस्टम को चैलेंज करता है, तागूत को चैलेंज करता है, जो कुफर है, निज़ाम है, उसको चैलेंज करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे चैलेंज किया था मक्का के सिस्टम को? मक्का वाले कहते थे लात मनात और उज़ा नऊज़ुबिल्लाह खुदा हैं। वो कहते थे कि 360 बुत खाना काबा के अंदर रखें, इसलिए हमारे नऊज़ुबिल्लाह मसाइल हल होते हैं और हमारी दुआएं पूरी होती हैं, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। तो अल्लाह ताला ने कुरान दिया कि नहीं, ये सब गलत है, अल्लाह का कुरान सही है। और सब लोगों की एक यूनिफॉर्म सोच वहाँ पर ग़ुलामाना सोच बन चुकी थी ना। पता है किस कदर ग़ुलामाना सोच थी? आज ज़रा तमहीदी लेक्चर है तो आपको समझना चाहिए कि आपको ये क्लास में चलेंगे कैसे। एक सबक भी हम पढ़ेंगे, लेकिन ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आप समझें कि कुरान चाह क्या रहा है और हम इसको पढ़ेंगे कैसे। इस कदर यूनिफॉर्म सोच थी, इस कदर ग़ुलामाना सोच थी कि अबू जहल के पास एक बंदा आया। वो बंदा कहीं सफ़र पर गया हुआ था। पहले ज़माने में आपको पता है तवील सफ़र होते थे, घोड़े पर कोई या ऊँट पर किसी ने सवारी की तो काफ़िले महीनों तक चल रहे हैं, गया वहाँ पर कोई काम किया, कुछ अरसा वहाँ रहा, फिर महीनों की मुसाफत, फिर वापस आया, अरसा लग जाता था। तो अबू जहल ने उसे कहा कि तू सफ़र पर गया हुआ था, तू वापस आया है, तेरे घर में बेटी है, तुझे शर्म नहीं आती? आपका क्या नाम है? हुज़ैमा। माशाल्लाह, हुज़ैमा। अबू जहल ने उसको कहा कि तुझे शर्म नहीं आती कि तेरी बेटी है और इतनी अच्छी खासी हो गई है, चलने फिरने वाली हो गई है, और तू हमारे दरमियान फिरता है, तू कितना बेशरम है? आपको समझ ही नहीं आई बात, ये क्या बात हुई? उस दौर में ये होता था कि जो बेटे वाला होता था ना, समझते थे वाह बड़ा ताकतवर है, बड़ा मर्द है, बड़ा पौधे वाला है, बड़ा वो उस वाला है, इज्जत वाला है। और जो बेटी वाला होता था उसको कहते थे अरे बेटियों वाला है, इसको ना इसकी इज्जत है, ना कोई ताकत है, ना कोई इसके पास फोर्स है, ना कुछ, ठीक है, ये उन्होंने बनाया हुआ था। तो उसकी बेटी थी, तो अबू जहल ने उसे कहा तो शर्म नहीं आती, तो बेटी वाला है। और उस बंदे को इतनी शर्म आई, इतना वो शर्मिंदा हुआ अपनी बेटी से कि वो फिर उसकी तफसील है फिर आगे किसी वक्त में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। मुख्तसरन ये कि उसने जाकर अपनी बेटी को, चलती फिरती ठीक ठाक बेटी को ज़िंदा दफना दिया। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इस कदर ग़ुलामाना सोचती, इस कदर यूनिफॉर्म सोचती, समझ रहे? और कुरान ने क्या कहा? कुरान ने कहा कि जो बेटियाँ हैं उनको भी हुकूक़ दिया, विरासत में हिस्सा भी दिलवाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मुकाम दिया, बेटियों को कैसी इज्जत दी? मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन। अबू जहल क्या कहता था? बेटों वाला जो है ना वो शोहरत वाला है, ताकत वाला है, इज्जत वाला है। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहा? वो कहते थे कि अबतर कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अबतर वो होता है जो बेटों वाला ना हो, यानी ये बिल्कुल अबतर हम भी कहते हैं ना, इसकी हालत ही अबतर है, हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। अबतर का मतलब बिल्कुल यानी बुरा वर्ड है ना। तो अल्लाह ताला ने कुरान में जवाब दिया इन्ना शानिया का हुआ अबतर, कि तुम्हारा दुश्मन है वो अबतर है, उसको कोई पूछने वाला नहीं होगा। अबू जहल को कोई पूछता है? अबू जहल का कोई नाम रखना पसंद करता है? अबू जहल को कोई इज्जत से याद करता है? अल्लाह ताला ने उस दुश्मन को अबतर कर दिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे इज्जत दी? मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है, बेटा दिया ही नहीं। अल्लाह ने फैसला कर दिया कि बेटा अल्लाह ताला ने दिया, लेकिन रिजालिकुम जवान नहीं हुआ, बचपन में ही फौत हो गए। तो चैलेंज किया है, समझ आ रही है बात? अल्लाह ताला ने
कुरान के ज़रिए सिस्टम को चैलेंज किया। तो सिस्टम को चैलेंज तो आप यूनिफॉर्म सोच से तो नहीं कर सकते, क्रिएटिव सोच से करेंगे। ठीक है, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ कि आज हम खेलेंगे कुछ, कोई बात करता हूँ, मैं कहता हूँ अभी हम कुछ खेलेंगे, ठीक है, सब लोग अपना अपना खेलें मिसाल के तौर पर। तो अब क्या होगा कि ज़बीउल्लाह भाई कहेंगे कि जी लूडो खेलते हैं, ठीक है, अब्दुल्लाहद कहेंगे बैडमिंटन खेलते हैं, शमाइल आज फुटबॉल हारे हैं तो वो चाहेंगे जी दोबारा जीत खेलें ताकि हम जीत जाएं, ठीक है, सुलेमान कहेंगे कि जी कुछ और खेलते हैं, चिंजो खेलते हैं। तो ये क्या होगा कि मैंने जो एक सेंटेंस कहा था कि कुछ खेलते हैं, सब लोगों ने कोई बात नहीं होता, अपनी अपनी शौक होता है ना, सब लोगों ने अपने अपने हिसाब से उसकी तशरीह की, पसंद किया, ऐसे किया ना, मैंने कहा कुछ खेलते हैं, हर एक से पूछा तो हर एक ने उसकी, लेकिन सब ने कही तो खेलने की बात ही की ना, लेकिन अपने अपने शौक और पसंद के हिसाब से की। ठीक है, इसी तरह जब कुरान है, अल्लाह ताला ने जब वो उतारा है तो वो मेरे और आपके हम सब के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ऊपर अमल करके दिखाया है, अमल करके दिखाया है और सहाबा को सिखा कर गए, फिर सहाबा ने अमल करके दिखाया, लेकिन उसके अंदर जो फिलॉसफी है ना वो हर एक के लिए अपनी है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला कुरान में कहता है वला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस मत हो। ठीक है, तो अब यूनिफॉर्म सोच क्या है कि मैं कहूँ कि इसका मतलब ये है कि तमाम लोग जब डिग्री कर लेंगे, ठीक है, बैचलर्स कंप्लीट हो जाएगा तो जॉब मिल जाएगी, अब मैं आप सबको सिखा दूँ, तो ये यूनिफॉर्म सोच है। लेकिन मैं आपको ये समझा दूँ कि अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होते, हर हालत में, हर सूरत में, हर सूरत हाल में, हर अहवाल में। तो आप सब सीख जाएंगे कि जब भूख लगी हो, खाना मिलने की कोई सूरत ना हो, तब भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होते, अल्लाह ताला खाना देता ही देता है। जब सर्दी लग रही हो, कोई सूरत ना हो, अंगीठी भी ना हो, गैस भी ना हो, बिजली भी ना हो, फिर भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होते, वो बर्फ़ा के बर्फ़ में जमा के नहीं मारेगा, वो अपनी रहमत भेज के छोड़ेगा। जब एग्ज़ाम में फ़ेल होने के चांसेस हों, कोई तैयारी ना हो, फिर भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होते, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं, वो मदद करने वाला है। तो अब क्या हुआ कि जो फ़िलासफ़ी है वो आपको समझ आ गई हर, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन हर एक की अपनी अपनी सूरत हाल पर है। किसी की जॉब नहीं है, वो भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, किसी की शादी नहीं हो रही, वो अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, जिसकी दूसरी शादी नहीं हो रही, वो अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, किसी की तीसरी नहीं हो रही, वो भी मायूस ना हो, किसी की औलाद नहीं हो रही, वो भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, किसी के ग्रेड्स अच्छे नहीं आ रहे, वो भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, कोई मैच बार बार हार रहा है, वो भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो। समझ आ रही है? तो कुरान मेरे और आपके हम सब के लिए है। ये आसान आसान एग्जाम्पल्स मैं दे रहा हूँ फर्स्ट क्लास के हिसाब से, ये फिर निज़ाम पर भी इम्प्लीमेंट होता है। ठीक है जी, तो अब आते हैं कि आपको बात समझ आ गई कि हम ये यूनिफॉर्म तरीके से नहीं पढ़ेंगे, हम फिलॉसफी समझने की कोशिश करेंगे, रट्टा नहीं होगा इसमें। ठीक है, जो कुरान का फ़लसफ़ा है ना वो समझेंगे कि अल्लाह चाहता क्या है हमसे, अल्लाह ताला मुझसे और आपसे बुनियादी बातें तो वही चाहता है कि अल्लाह के अलावा किसी को माबूद ना बनाओ, सिर्फ उम्मीद अल्लाह से लगाओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह को आखिरी नबी मांगो, बुनियादी बात तो वही चाहता है अल्लाह ताला हम सब से। लेकिन साथ साथ में अल्लाह ताला इनफरादी तौर पर भी हर एक से कुछ चाहता है। मिसाल के तौर पर उनके दादा अब्बू बीमार हैं, तो उनसे अल्लाह ताला चाहता है कि वो दादा अब्बू की खिदमत करें। एक के अब्बू सख्त हैं, खाम खा डांटते हैं, मारते हैं, तो अल्लाह ताला उससे चाहता है कि अपने अब्बू के साथ वहफ़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिन रहमत, उनके सामने जलील होकर रहे चाहे वो ज़्यादती भी करें। एक बंदा है, वो उसकी औलाद है, छोटी है, उसका दिल नहीं चाहता उनके ऊपर खर्च करने का। अब अल्लाह ताला उससे चाहता है कि अपने ऊपर कुर्बानी दे और औलाद के ऊपर खर्च करे। एक बंदा है, उसका हमसाया गरीब है और ये खाता पीता है, तो अल्लाह ताला उससे चाहता है कि उसका हमसाया भूखा ना सोए। हर एक के साथ, ठीक है, अल्लाह ताला उस बंदे के हिसाब से उसके साथ पेश आता है। ठीक है, तो हम जब फिलॉसफी समझेंगे ना, फिर बात समझ में भी आ जाएगी और रट्टा लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है,
अच्छा, तो उसका बेहतरीन तरीका क्या है, सीक्वेंस क्या है? एक तो यह है कि हम अलम तरह से अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू करें, अलिफ लाम मीम से, और वन नास तक पढ़ जाएं, जैसे अमूमन कुरान हम पढ़ देते हैं। दूसरा तरीका यह है कि हम शान नज़ूल के हिसाब से पढ़ें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पहली कौन सी सूरत आई, बाद में कौन सी आई, बाद में कौन सी आई। फिर ये होगा कि हमें थोड़ा सा आइडिया होगा कि पहले क्या हुआ था उस वक्त में, उस दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या हालात हो रहे थे, तो अल्लाह ताला ने ये कहा था, और हमारी आज के दौर में हमारे साथ क्या हालात हैं, तो ये हमारे ऊपर कैसे इम्प्लीमेंट होता है, और शान नज़ूल के हिसाब से। तीसरा, थोड़ा सा शान नज़ूल से भी थोड़ा सा टिल्टेड, जो तरतीब नज़ूल के हिसाब से, उससे भी थोड़ा सा हम और कर सकते हैं। तरतीब नज़ूल ही होगा तकरीबन, लेकिन हम वाक़यात के हिसाब से लेकर चल सकते हैं कि पहले क्या हुआ, बाद में क्या हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, उसके बाद क्या हुआ, उस दौर में कौन कौन सी सूरतें आती रहीं। बेशक थोड़ी बहुत वो तरतीब नज़ूल से थोड़ी बहुत इधर उधर भी हो जाएँ, लेकिन हिस्ट्री के हिसाब से आ जाएँ, तो फिर आप हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो पता है ना, अंदाज़ा तो सबको है ना, पूरी सीरत सबको ना पता हो तो अंदाजन मोटा मोटा तो सबको पता है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का, बैसत नबूवत का, गारे हिरा का, दावत का, ये फिर उसके बाद हिजरत का, गज़वा बदर का, गज़वा हुद का, मेन मेन बातें तो पता है ना। तो उसके हिसाब से जब हम देखें कुरान को, तो फिर हमें आइडिया होगा कि क्या हालात थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन हालात से गुज़र रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपने अपने लगेंगे, अपने अपने लगेंगे। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, मुहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं और आप सोचते हैं, तो हमें जो सच्ची बात है, एक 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 बुज़ुर्ग पर्सनैलिटी का जहन में आता है, जो हमसे अगर आप किसी से बात भी करें ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा ने ऐसे किया था, तो वो आपको कहेंगे कि जी उनकी तो और बात थी, ऐसे ही है ना, कहते हैं ना लोग, वो तो बड़े लोग थे। हमें वो अपने से मुख्तलिफ लगते हैं कि वो मतलब मुख्तलिफ हालात थे कुछ, मतलब हमने एक इमेज बनाया हुआ है जो अपने से मुख्तलिफ है। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजमत उनकी हमसे बहुत बुलंद है, वो तो कंपेयर हो ही नहीं सकती, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अजमत जो अल्लाह ताला ने दी थी, उसके साथ साथ आजजी के साथ ज़िंदगी गुजार के बिल्कुल आम इंसान की तरह ज़िंदगी गुजार के दिखाई। तो जब आप उस हिसाब से उनको कुरान को देखेंगे, तो आपको वो बहुत अपने लगेंगे, ये तो मेरी तरह हुआ है, तो मेरे साथ फ़लाँ मौके पर ऐसे हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे किया, सहाबा ने ऐसे किया, उम्महातुल मोमिनीन ने ऐसे किया, मेरे लिए ये सबक है, मैं इससे ये सीख सकता हूँ। ठीक, तो हम इंशाल्लाह, ये अब आप लोगों के पास कम वक्त रह गया, जज़ाकअल्लाह। ये डिफरेंट कलर के नहीं है, एक ब्लैक अगर हो तो। हम हिस्ट्री के हिसाब से पढ़ेंगे, हिस्ट्री के जो वाक़यात हैं सीरतुल नबी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जो वाक़यात हैं, उस हिसाब से पढ़ेंगे। और 20 दिन है हमारे पास, लगभग 20 दिन है, तो हम कोशिश करेंगे कि जो उनमें मेन मेन वाक़यात हैं जो आपको पहले से पता हैं, ने यानी सीरत की तो बहुत तफसील है ना, 63 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है, उसमें एक एक दिन सीरत है, एक एक लम्हा सीरत है। तो हम ऐसा करते हैं कि जो मेन मोटी मोटी बातें आप सबको पहले से पता है ना, उनके हिसाब से हम कुरान की जो आयात हैं, कुरान में अल्लाह ताला ने उस हिसाब से बातें की हैं ना, वो हम समझ लेंगे। तो आपको कुरान भी बहुत अपना अपना लगेगा, और आपको ख़ुद कॉन्टेक्स्ट और सिनेरियो के हिसाब से समझ आ जाएगी कि कुरान में अल्लाह ताला ने उस मौके पे क्या बात की थी। ठीक हो गया। अच्छा, दूसरी बात यह है कि पहली बात आपने नोट कर ली कि हम कुरान कैसे पढ़ेंगे इंशाल्लाह इस कोर्स में, ये सब नोट करें ताकि याद रहे। एक पैड सलमान भाई आपने दो दबाए हुए, एक इनको दे दें। अच्छा, तो हम कुरान, ये इस कोर्स में क्या होगा, मैं मेन मेन बातें आपको बता देता हूँ।
पहली बात यह है कि सीरत के थ्रू हम सीरत के सीक्वेंस में ना पढ़ेंगे कुरान को। अच्छा, दूसरी बात भी हमने नोट कर ली कि ये इंफॉर्मेशन फोकस्ड नहीं होगा कि रट्टा लगा लें या सीख लें, याद कर लें और टेस्ट ले लें। तरबिया फोकस्ड होगा। वो ज़रूरी नहीं है कि आपसे पेपर पे एग्ज़ाम लिया जाए, वो आपको आपने सीख लेना है। अगर आपको समझ आ गई, आपने सीख लिया, फुटबॉल जब आप खेलते हैं तो आपसे बाद में टेस्ट तो नहीं लिया जाता ना यार, प्लेंटी कैसे मिलती है, ठीक है यहाँ पे खड़ा हो तो कीपर क्या कहलाता है, इस तरह से गोल करें तो क्या होता है, लेफ़्ट कौन सा होता है, राइट कौन सा होता है, मुझे उसकी टर्म्स नहीं पता, लेकिन बहरहाल उसका कोई एग्ज़ाम नहीं होता। आप उससे गुजरते हैं तो आप सीख जाते हैं, अगले दिन आपको खुद ही वो बातें पता होती हैं। ये होती है तरबियत। अब मैं आपको क्लास में फ़ुटबॉल पढ़ा लूँ कि जी यहाँ से यहाँ गोल होता है, यहाँ पे डी होता है, यहाँ पे प्लेंटी होती है, यहाँ पे होते, तो जब आप मैच में पहुँचेंगे वहाँ फुटबॉल में तो कुछ भी नहीं याद पता होगा। तो ये फ़र्क है। तो हम ऐसे करेंगे कि हम रियल लाइफ एग्जाम्पल से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जब एग्ज़ाम्पल देंगे ना तो आप खुद ही सीख जाएंगे। तो तरबिया फोकस्ड होगा, इंफॉर्मेशन फोकस्ड नहीं होगा इंशाल्लाह। अच्छा, अब तीसरी बात समझ लें, ये होगा कैसे। कुरान की एक बेसिक इंट्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है, ये आप समझ लें कि आपका पहला लेसन है कि कुरान क्या चीज़ है। कुरान क्या चीज़ है, मुश्किल सवाल है। हाँ, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ कि ये टेबल क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ है, तो आप कहेंगे कि जी लकड़ी से बना हुआ एक सहूलत है जिस पे बैठ के आप लिखते हैं, कुछ भी कह देंगे, ठीक है। तो आपको पता है कि लकड़ी की बनी हुई कोई चीज़ है, ठीक है, ये क्या है, लकड़ी की बनी हुई एक चीज़ है जिस पे हम आराम से अपना काम करते हैं, मेज़ कहलाता है, ठीक है, आपको पता है क्या चीज़ है ये, ठीक है। मैं पूछता हूँ कि ये क्या चीज़ है, तो आप बताएंगे कि जी एक इंसान है, अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया और अल्लाह का ग़ुलाम है, अल्लाह ताला ने बनाया इसलिए कि अल्लाह ताला की इबादत करे, मुसलमान है और हमारे नाज़िम साहब हैं, ठीक है। आपको पता है कि ये क्या चीज़ है, गोश्त पोश्त गारे की मिट्टी से अल्लाह ने बनाई थी, गोश्त पोश्त का बना हुआ एक इंसान है, ठीक है। ये जिस जगह में हम हैं ये क्या चीज़ है, एक इमारत है जो मिट्टी से ईंटों से बनी है, मज़दूरों ने बनाई है, किसी आर्किटेक्ट ने डिज़ाइन किया है, इसमें एक इदारा चल रहा है, ठीक, वो पता है क्या चीज़ है, ठीक, ये क्या चीज़ है पता है। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि कुरान क्या चीज़ है। किताब। एक किताब है जी, कौन बोला है जी, कलाम क्या होता है, बात, बात। अल्लाह का कलाम है और कुछ, अल्लाह की किताब भी और कलाम भी। मुसलमानों में खलीफा हारून रशीद के बाद उनके बेटों का वक्त था, एक मसला क्रिएट हुआ था, मसला खल्क़े कुरान। कुछ बैरूनी अनासिर और कुछ इस तरह के मटेरियल उस दौर में ही ना, उन्होंने लाइब्रेरीज़ बनाई थी बगदाद में, बड़ी बड़ी मुसलमानों ने, अब्बासी खुलफा ने, अब्बासी बादशाह थे जो भी थे, और वो क्या करते थे, यूनानी जो था ना ग्रीक नॉलेज जो आज भी चल रहे थे, यूनानी और फिर ये पैथागोरस थ्योरम और ये जो चीज़ें यूनान से जो चीज़ें फ़िलोसफीज़ उनकी आई हैं उसको वो ट्रांसलेट करते थे। तो उन्होंने देखा ये तो बड़ी हिकमत की बातें हैं, इसमें बड़ी काम की बातें हैं बड़ी, लेकिन ये जितनी भी साइंस होती है, चाहे वो यूनानी इल्म हो या आज की टेक्नोलॉजी और साइंस का इल्म हो, यूरोपियन जो वेस्टर्न नॉलेज साइंस का आ रहा है, ये होती है मटीरियल फोकस्ड। ये जो मादी दुनिया है जो आप अपनी 5 senses से 5 हिस्सों से देखना, सूंघना, चखना, छूना, इनसे आप देख छू सकते हैं, ये इसके गिर्द घूमती है दुनिया का जितना भी इल्म होता है, ठीक है। क्या कहा है मैंने जैमा, क्या मैं भी ऐसे ही करता था क्लास में ध्यान उधर होता था लेकिन आखिरी सेंटेंस वो
कहीं रैम में होता था, हार्ड डिस्क में नहीं पहुंचा था, रैम में होता था, फटाफट रिपीट कर देता था, टीचर मुतमईन हो जाते थे। क्या कहा शमाल मैंने? घूमती हैं, देख वही इसकी भी रैम है थोड़ा सा, ये पूरी लाइन कहीं और ध्यान में थी। आप बताएं जी, आप बता दें। हाँ दाएं मैं देख रहे हैं। देखा एक फ़ोन कॉल से सारी बात ही दोबारा करनी पड़ेगी। मैंने ये कहा है कि जो बगदाद में मुसलमान थे, खुलफा थे, खलीफा हारून रशीद का दौर और उस तरह के उस दौर में जो अब्बासी दौरे हुकूमत थे थी, वो कहलाते ख़ुद को खलीफा थे लेकिन थे असल में बादशाह, किसी और वक्त में बात करेंगे। उन्होंने जो ग्रीक नॉलेज था, यूरोपियन कह लें नॉलेज, उसको उन्होंने ना फ़लसफ़ा वगैरह तर्जुमा करना शुरू किया था अरबी में और अपनी, तो वो बड़ा उनको फ़िलोसफ़िकल लगा था, बहुत उससे इम्प्रेस हुए थे वो कि वाह बड़ी हिकमत की बातें की हैं। तो मैं कह ये रहा था कि ये जितनी भी हिकमत की बातें होती हैं, फ़लसफ़ा होता है, साइंस और टेक्नोलॉजी, ये सारा का सारा मटेरियल मादे का इल्म होता है, जिसको आप अपनी आँखों से, कान से, सूंघने से, चखने से, छूने से आप देख सकते हैं, वो साइंस होती है, ठीक है, महसूस कर सकते हैं, वो साइंस होती है, फ़लसफ़ा वो इसमें आता है। लेकिन जो अल्लाह ने इल्म दिया होता है, वही का इल्म होता है, वो इससे बियॉन्ड होता है। अल्लाह को किसी ने देखा, चखा, छुआ, सूंघा नहीं, वो जो होता है ना इंसान के दिमाग से आगे जाकर दिल के अंदर उतरने वाली बात होती है, वो दिल से पहचान होती है, ठीक। तो खैर हुआ ये था कि वो यूनानी इल्म ट्रांसलेट करते करते, उससे पढ़ते पढ़ते इम्प्रेस इतने हो गए, इतने साइंसदान मुसलमानों ने भी पैदा कर लिया कि उन्होंने फिर हर चीज़ को ना, दीन को, इस्लाम को भी ना मादे में समोने की कोशिश की, अल्लाह को भी, अल्लाह वही को भी, फरिश्तों को भी, हर एक को ना अक्ल से समझने की कोशिश की, दलील से, अक्ल से। तो उस चक्कर में उन्होंने फिर क्या कहा कि ये जो कुरान पाक है ना, जैसे अल्लाह ताला है, हर चीज़ उसकी मखलूक है, तो इसी तरह उन्होंने कहा कि कुरान पाक भी अल्लाह ताला की मखलूक है, अल्लाह ने पैदा किया। अब ये इम्पोर्टेंट है, क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों इम्पोर्टेंट है जी? होना ये चाहिए था, ये बड़े सारे इधर होते और बच्चे इधर होते, खैर कल से इधर ऐसे कर लीजिएगा, वो मैं बाद मोटी करता हूँ तो आगे छोटा सा बच्चा होता है, फिर मैं इधर देखता हूँ। अच्छा तो सिखाना आपको है साथ, ताकि वो भी सीख लें। क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों अहम है कि क्रिएशन ये होती है, खल्क करना, बनाना कोई, वो क्या होता है? ये रोस्ट्रम पड़ा हुआ है, ये बढ़ई ने बनाया है, आपको पता है किसने बनाया है? कौन है वो? आप नहीं जानते? नहीं जानते, नाम पता उसका कोई, कोई शक्लो सूरत ये पता है कोई बंदा है? वो ये भी नहीं पता मशीन पे बनाया है, हाथ पे बनाया है, आरी से बनाया है कि है, हो सकता है किसी मशीन से, हो सकता है चाइना से इंपोर्ट हुआ, ठीक है। ये उसने एक चीज़ बना दी, क्रिएट तो अल्लाह करता है, इंसान क्रिएट नहीं कर सकता, क्रिएट तखलीक जो होती है वो होती है बग़ैर इन्ग्रीडियंट्स के, समझ आ रही है? तखलीक क्या होती है? बग़ैर इन्ग्रीडियंट्स के होती है, आउट ऑफ नो वेयर। अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से बनाया, तो मिट्टी को किससे बनाया? ज़मीन से लिया, ज़मीन को किसने बनाया, किससे बनाया? सबसे पहले अल्लाह था, अल्लाह के अलावा कुछ नहीं था, अल्लाह ताला ने ये सारा निज़ाम विदाउट इन्ग्रीडियंट्स बनाया है, ठीक है। मिल्क शेक बन सकता है विदाउट दूध और केले के? नहीं बन सकता। ये रोस्ट्रम बग़ैर लकड़ी के औजारों के नहीं बन सकता। तो ये तखलीक नहीं है, इसको इसके लिए कोई मुख्तलिफ लफ्ज़ होना चाहिए, ये कुछ और कहना चाहिए इसको, असम्बल कर दिया ना, असम्बल कर दिया, जोड़ जाड़ दिया, ठीक है, एक शक्ल तब्दील कर दी है, लेकिन तखलीक होती है विदाउट इन्ग्रीडियंट्स। खैर अब उसने ये, थोड़ी देर के लिए मैं इसको तखलीक से कंपेयर कर रहा हूँ, तखलीक नहीं है, फिर भी उसने ये चीज़ बनाई है बढ़ई ने। अब ये जो चीज़ है ये इतना तो बता रही है कि किसी बढ़ई ने बनाई है, लेकिन बढ़ई यहाँ मौजूद नहीं है,
ना बढ़ई के सिग्नेचर है, ना स्टैंप है, ना कुछ है, बढ़ई का इसके ऊपर कोई साइन नहीं है। बढ़ई चला गया, पता नहीं जिंदा भी है कि नहीं, पता नहीं कब बनी थी। समझ आई? समझ आई? ये बढ़ई की जात से अलग है ये बात। ये जो चीज़ उसने बनाई है ये बढ़ई की जात से अलग है। समझ आई? समझ आ रही बात? बढ़ई की जात से अलग है। लेकिन जो अभी नाजिम साहब ने यहाँ पर बातें की वो आप सबने सुनी, इंट्रो कराया क्लास का, वो किसकी बात थी? नाजिम साहब की बात थी। वो अब्दुल्लाहत की बात थी? नहीं थी। नाजिम साहब चले जाएंगे तो आप क्या कहेंगे, किसने बात की थी? जो बात होगी आप कहीं पर लिख के लगा दें, कहीं नोट कर लें, कुछ कर लें, वो किसकी बात रहेगी? वो नाजिम साहब की रहेगी। वो उनकी जो उनका कलाम है ना, उनकी स्पीच है, वो उनकी पर्सनैलिटी का पार्ट है, वो वही है। समझ आई? बात समझ आ रही है? लेकिन नाजिम साहब ने कुछ ये कागज़ से जहाज़ बना दिया तो वो यहाँ रख के चले जाएंगे। हो सकता है वो कहेंगे, हो सकता है अब्दुल्लाह ने बनाया, पता नहीं नाजिम साहब ने बनाया, थोड़ी देर में बहस हो रही होगी। वो उनकी ज़ात से अलग है, तख्लीक उनकी ज़ात से अलग है। कलाम, कलाम क्या है? ज़ात का ही पार्ट है, ज़ात का मजहर है। ठीक है, मॉनिटर नहीं होता जैसे कंप्यूटर का, वो कंप्यूटर में जो प्रोसेसिंग हो रही होती है उसको डिस्प्ले कर रहा होता है। ठीक है, तो ये मॉनिटर है जो आपकी ज़ात को डिस्प्ले कर रहा है। समझ आई? तो मुसलमानों में ये मसला क्रिएट हुआ था कि कुरान पाक अल्लाह की मखलूक है या अल्लाह का कलाम है। अब पता चला क्यों इम्पोर्टेंट है? समझ आई? हम अल्लाह की मखलूक हैं, हमें अजाब भी हो सकता है, हम गुनाह भी कर सकते हैं, हम नेकी भी कर सकते हैं, हम अल्लाह की मखलूक हैं, हम अल्लाह की ज़ात से बिल्कुल अलग हैं। ठीक, अल्लाह ने हमें क्रिएट किया है, तख्लीक किया है, हम अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं, इंसान काफिर भी हो सकते हैं, मुसलमान भी हो सकते हैं, सब कुछ हो सकते हैं। जो मखलूक होती है उसमें अल्लाह ताला ने शॉर्ट कमिंग्स रखी हैं, कमियाँ रखी हैं। लेकिन कलाम क्या है? वो ज़ात का मजहर है, अल्लाह ताला की रिप्रेजेंटेशन है। तो मुसलमानों में ये इख्तलाफ हो गया था, वो उन्होंने फिलोसफियों ने कहना शुरू कर दिया था कि अल्लाह ताला जो कुछ भी है इस दुनिया में सब अल्लाह की मखलूक है, कुरान भी अल्लाह की मखलूक है। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने इस पे स्टैंड ले लिया, उन्होंने कहा कि कुरान पाक अल्लाह की मखलूक नहीं है। उन्होंने ये कहा तो खलीफा ने बुला भेजा, ने कहा तुम कैसे कह सकते हो कि ये अल्लाह ताला की मखलूक नहीं है, हर चीज़ अल्लाह ताला की मखलूक है। ने कहा अल्लाह हर चीज़ अल्लाह ताला की मखलूक है सवाए कुरान पाक की। तो उनको फिर कैद कर दिया गया, मारा पीटा गया, सजा दी गई, जेल में डाला गया, बड़ा उनके ऊपर जुल्म हुआ। उन्होंने कहा कि कुरान पाक अल्लाह की मखलूक नहीं है। फिर वो खलीफा फोत हो गया, फिर उसका दूसरा भाई बन गया, फिर मेरा ख्याल गालबन दूसरा था या तीसरा था, मुस्तासम बिल्ला आया। फिर उस तक केस आया, तो इसमें थोड़ी सी खैर थी, तो इसने भी फिर वो जेल वगैरह ये चीज़ें चल रही थी। तो हमें हिस्ट्री में मिलता है कि जो मुस्तासम बिल्ला था ना, उसको ख्वाब आया एक रात। अब वो पूरा ख्वाब जो होता है, वो जो अच्छा ख्वाब होता है वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है, और जो सच्चा ख्वाब होता है वो हदीस पता है नबुवत का 46वां हिस्सा है। क्या है? 46वां हिस्सा है, 46th पार्ट ऑफ नबुवत। जो मोमिन का ख्वाब है सच्चा और अच्छा ख्वाब, वो अल्लाह की तरफ से होता है, और वो क्या होता है? नबुवत का 46वां हिस्सा होता है। जैसे वही ऑथेंटिक है ना, इसी तरह जो नेक और उसमें डिफरेंट कैटेगरीज हैं, इसी तरह मुसलमान बादशाह है, खलीफा है, आलिम है, नेक और साले लोग हैं, उनका ख्वाब भी अल्लाह की तरफ से एक चीज़ है। और हदीस शरीफ में है, सही हदीसों में मिलता है कि नबुवत का 46वां हिस्सा है, क्या है? 46 पार्ट है, यानी अल्लाह की तरफ से एक चीज़ है। तो इसलिए अब वो ख्वाब, मैं उसका मफहूम बता देता हूँ, मैं कोट नहीं करूँगा, गलती होगी तो अल्लाह की तरफ से जो चीज़ है उसमें फिर गुनाहगार होता है इंसान। तो मफहूम उसका यह है कि मुस्तासम बिल्ला को अल्लाह की आवाज़ आई, ख्वाब में अल्लाह की आवाज़ आई कि जैसे अल्लाह उससे कलाम कर रहा है। और ये इमाम अबू हनीफा ने भी लिखा है कि अल्लाह ताला की आवाज़ उन्होंने ख्वाबों में सुनी, और भी उलमा ने।
लिखा है। तो मुस्तासम बिल्ला ने ये, और उसमें अल्लाह ताला ने कहा कि कलम को हाजिर करो, लोह को, कलम को हाजिर करो। सबसे पहले अल्लाह ताला ने कलम बनाई थी, फिर लोह को हाजिर करो जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने तमाम तकदीर, तमाम हिस्ट्री, तमाम फ्यूचर पास्ट के इवेंट्स, हर चीज़ अल्लाह ताला ने लिखी हुई है। इस तरह करते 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 बहरहाल फाइनल बात ये हुई सबसे, फिर अल्लाह ताला ने पूछा कि बताओ कि ये कुरान मेरी मखलूक है या अल्लाह का कलाम है। करते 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 आगे भी अल्लाह ताला ने काफ़ी तलब करता है अल्लाह ताला, और इस तरह से कुछ उसकी तफसील है। फाइनली फिर कलम लोह सब गवाही देते हैं कि कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। फिर अल्लाह ताला उसकी तस्दीक करता है इस चीज़ की कि ये इन सब ने सही कहा, उसके ख्वाब में ये पूरी बात हुई। फिर उसने इमाम अहमद बिन हम्बल को उस जेल से, कैद से रिहा कर दिया। और इस वाक़े के बाद आया किसको था, बादशाह वक्त को था, और बगदाद का जो खलीफा था पूरी उम्मत मुस्लिमा का खलीफा होता था। खामियां थी उनमें, मसाइल थे, सब कुछ थे, लेकिन ये बहुत बड़ी बात हुई थी। और उसके बाद ये मसला खल्के कुरान हमेशा के लिए दफन हो गया। फिर उसके बाद किसी ने कुरान को अल्लाह की मखलूक नहीं कहा। जो कुरान को अल्लाह की मखलूक कहे वो एक बहुत फिस्क की और कुफ्रिया किस्म की बात करता है, उसके ऊपर उसके ईमान पे शक है। समझ आ रही बात? ठीक। तो अब आपको ये बात समझ आ गई, लेसन नंबर वन कुरान पढ़ने का आपको मिल गया कि कुरान जब आप पढ़ रहे हैं तो ये क्या है, अल्लाह आपसे बात कर रहा है, अल्लाह का कलाम है। वला तकनतु मिर रहमतिल्लाह। अब आप इसको सुने तो इसके अंदर और ही वजन है। क्यों सलमान भाई, कौन कह रहा है अब ये जो आप सुन रहे हैं ना, ये कौन कह रहा है? वला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मैं और आप जब परेशान होते हैं, मायूस होते हैं, उदास होते हैं, दुख में होते हैं, रोते हैं, अल्लाह कहाँ है, क्यों नहीं सुन रहा, कैसे मेरे मसाइल हल होंगे, तो हमें लगता है कि अल्लाह को हमने कभी सुना ही नहीं, अल्लाह की, अल्लाह से हमारी कभी हुई नहीं कम्युनिकेशन, हुई हुई है। वला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, किसने कहा है ये? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाया है, जिब्रील अमीन लेकर आए हैं, लेकिन कहा किसने है? अल्लाह ताला ने कहा है, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। समझ आई? अब इसकी वैल्यू समझ आ रही है? फिर सुने, वला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत होना, कभी नहीं होना। कौन कह रहा है? अल्लाह। हर मुश्किल में, हर परेशानी में, हर दुख में, हर ज़रूरत में अल्लाह का उसूल कायम है। अल्लाह आपसे कह रहा होता है वला तक, कुरान वहीं पढ़ा होता है, उसमें मुस्तनद हमेशा के लिए लिख दिया गया, क़यामत तक के लिए लिख दिया गया, वला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत होना। किसने कहा है? किसने कहा है? किसने कहा है? अल्लाह ताला ने खुद फरमाया। एक होती हदीस कुदसी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे कहता है, ठीक, वो होती हदीस कुदसी। एक होती अल्लाह ताला कुछ कहता है और बताता है कि सब तक पहुंचा दो, और वो जिब्रील अमीन के जरिए भेज देता है और कुरान में लिखवा देता है, ठीक है, समझ आई? एक यह है कि जबी भाई आपको कहें कि वैस भाई के पास में जाता रहता हूँ, वैस भाई ऐसे कहते हैं, वैसे कहते हैं, कुछ भी, कोई अच्छी बात, बुरी बात, जो भी आता है उसको डांट देते हैं कुछ भी कहते हैं, या जो भी आता है उसको कहते हैं शिर्क से बचो, ठीक है। तो ये इन्होंने कह दिया। एक यह है कि मैंने जबी भाई को भेजा कि जबी भाई हर एक को कहें कि हर एक को बता दें कि शिर्क से लाजमी बचना है। थोड़ा सा समझ आ रही, थोड़ा सा डिफरेंस है उसमें ना। तो इसी तरह ये जो अल्फाज है ना, ये अल्लाह ताला ने सबके लिए स्पेशली भिजवाए हैं। वला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, ऊपर अल्लाह ताला ने तकरीर की है, कलाम फरमाया है और हम तक पहुंचवाया है कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। और पहला लेसन है तो कुरान का सबसे अहम जो सबक है वो भी याद कर लें, क्या? कुरान किस लिए उतरा था?
तमाम आसमानी किताबें और सहीफ़े किस लिए आए थे? तमाम अम्बिया और रसुल किस लिए आए थे? सिर्फ इसलिए आए थे कि इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका मन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क कभी माफ़ नहीं करेगा और अगर चाहे तो कुछ भी माफ़ कर सकता। सबसे कुरान का मेन मैसेज क्या है और कौन कह रहा है? अल्लाह फरमा रहा है। और अब ये वही बात है, मैं आप लोगों को रट्टा नहीं लगवा रहा, मैं आपको फिलॉसफी और वो इम्प्रेशन समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक बादशाह है फ़र्ज़ करें, ठीक है, वो कहता है कि जी हलवा पकवा लो आज, ठीक है, आज हलवा पकवा लो, आज हलवा खाएंगे, ठीक है। बादशाह ने कह दी कोई बात, ठीक है, दे, महल में हलवा पक गया, उसने भी खाया, बाकियों को भी खिलाया, गरीबों को भी दिया। एक ये है कि बादशाह ये कह रहा है कि क्या कह रहा है बादशाह? शमाइल को नींद आ गई है, शमाइल लेट हो गए हैं, नाइन साहब लंबा हो रहा है, कितने बजे ख़त्म करना है? बारह मिनट है, तो बात शुरू ही नहीं हुई। अच्छा जी, इस्माइल पानी मेरे लिए भी ले आना बेटा। अच्छा, एक ये है कि बादशाह ये कहे कि बादशाह सलामत को, बादशाह कह रहा है कि बादशाह सलामत को हलवा गरीबों में तकसीम करना बहुत पसंद है। दोनों बातों में फ़र्क समझ आया? एक ही आज हलवा पकवा लें, एक ये है कि बादशाह सलामत को हलवा गुरबा में तकसीम करवाना बहुत पसंद है। समझ आ रही है? तो बादशाह ने एक बात को बहुत वैल्यू दी है, बहुत वैल्यू दी है कि उसने अपने वो बताया। वैसे किसी दुनिया के बादशाह के लिए शायान नहीं है कि वो अपना ऐसा तकबर बढ़ाई करे, मैं सिर्फ बात समझाने के लिए कर रहा हूँ। अगर कोई ऐसा करे इंसानी बादशाह तो वो गलत करेगा। अल्लाह ताला ने, अल्लाह को शायान है सिर्फ तकबर। अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है यहाँ पर? इन्नल्लाह, खुद कह रहा है कि बेशक अल्लाह, अल्लाह खुद फरमा रहा है अपना नाम लेकर, अपनी बड़ाई, अपना किबर बताकर, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, जलाल के साथ। समझ आ रही है? थीम के साथ समझ आएगी ना, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, रोब और जलाल के साथ अल्लाह ताला बता रहा है अल्लाह शिर्क करने वाले को कभी माफ नहीं करे। व यग़फिरु मा दून ज़ालिका मन यशा, और चाहे तो कुछ भी माफ़ करते हैं। मतलब अल्लाह ताला का जलाल है, हम तो अल्लाह ताला को रिप्रेजेंट नहीं करते, लेकिन समझ, इमेजिन, अपने अपने तरीके से इमेजिन करें कि अल्लाह ताला अपने अर्श पे और ये फरमा रहा है। मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा हिंट देना चाह रहा हूँ, अपने अपने तरीके से इमेजिन करें कि अल्लाह अपने अर्श पे और जलाल के साथ ऐलान कर रहा है कि इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, नीचे पूरी मखलूक है, कायनात है, इंसान, जिन, बशर, हैवानात, दरख्त, पहाड़, चरिंद परिंद, हर कोई, और तमाम मखलूकात अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करती हैं। वन नजम व शजर यस्जुदान, सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि सितारे और दरख्त भी अल्लाह ताला को सजदा करते हैं। सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने फरमाया, वो हाफिज साहब क्या है कि फ़ी फलक यस्बहून, वाली कौन सी आयत है, व कुल्लुहुम फ़ी फलक यस्बहून, व शम्स के बाद व शम्स तजरीली पढ़ लेते चले, व शम्स सुतजरीली मुस्तकर लहाज़ालिक तकदीर अज़ीज़ अलीम, वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आदा कल उर्जून क़दीम, लश्शम्स यंबगी लहा अन तुद्रिक अल क़मर वल लैल साबिक़ुन नहार, व कुल्लुहुम फ़ी फ़लकिन यस्बहून, व कुल्लुहुम फ़ी फ़लकिन यस्बहून, कि ये सूरज, चाँद, सितारे, ये भी अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं आसमान में, यानी तमाम मखलूकात। तो बात ये हो रही थी कि अल्लाह ताला अपने अर्श पे है और ऐलान कर रहा है कि इन्नल्लाह
لا یغفر ان یشرک بھی, اللہ اپنے عرش سے اعلان کر رہے ہیں میں اور آپ سب نیچے تمام مخلوقات, شرک اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ مَن يَشَاءُ, اور اگر چاہے, جلال ہے اس کا, تکبر ہے, بڑائی ہے, بادشاہت ہے, چاہے تو کچھ اور معاف کر سکتا ہے, کچھ بھی اور معاف کر سکتا ہے. شرک اس نے خود اپنے اوپر بھی حرام منع کر لیا, اپنے اوپر بھی کہ وہ. خیر, تو ہم نے ساتھ ساتھ یہ بھی سیکھ لیا کہ شرک سے بچنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. ہاں, یہ شرک ہے نا, شرک سے بچنا مین پرپز جو ہے وہ صرف اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, یہ مین قرآن کا میسج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی لے کر آئے, تمام انبیاء بھی لے کر آئے کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود نہ بنانا, اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. یہ صرف ایک کام بھی اگر انسان کر لیں تو اللہ تعالیٰ باقی تمام معاملات ان کے خود ہی سرے کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ باقی چیزوں کی توفیق دے دیتا ہے. ٹھیک ہے جی, ایک چیز ہم اور کوشش کریں گے اس میں تھوڑی تھوڑی نا, کہ وہ جو کل آپ لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ قرآن کا ترجمہ پڑھنے کا جو میتھڈ ہے نا, اس کو بھی ہم تھوڑا تھوڑا سا ٹچ کر لیں گے انشاءاللہ, کہ جو بھی جب ہم قرآن کے کوئی ٹرانسلیشن یا تفسیر پڑھیں گے نا, تو میں مجھے خود ترجمہ ایسے یاد ہوتا ہے, مجھے پراپر ترجمہ نہیں قرآن کا پورا یاد دیکھنا پڑتا ہے مجھے, لیکن جب میں کوئی آیت پڑھتا ہوں تو مجھے موسٹلی سمجھ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کیا اس میں بات ہو رہی ہے, ترجمہ دیکھ کے کنفرم کرتا ہوں میں. لیکن وہ ہوا ایسے کہ ہماری ایک ٹیچر ہوتی تھی اسکول میں, وہ ان کی ایک عادت تھی کہ جو ہمیں جب وہ ترجمہ پڑھاتی تھی نا, وہ ساتویں آٹھویں نویں میں, تو اس کا قریب ترین کو اردو کا ورڈ ساتھ استعمال کرتی تھی, قریب ترین اردو, ایک تو ہوتا ہے کہ کامن ورڈ, اس کا قریب ترین اردو کا ورڈ استعمال کرتی تھی, تو وہ ہمیں نا بالکل ایک دم یاد بھی نہیں کرنا پڑتا تھا. مثال کے طور پر الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, اس میں آپ کچھ لے لیں, کیفا لے لیں, کیفا کیسا حال کیا, ٹھیک ہے, اردو میں قریب ترین ورڈ کیا ہے اس میں, کیفیت, کیفیت, کیفیت کیسی ہے, حال کیسا ہے, اب آپ کو نہیں بھولے گا کبھی بھی. الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, اللہ تعالیٰ نے کیسی کیفیت کر دی ہاتھی والوں کی, سمجھ آئے. تو ہم کوشش کریں گے کہ بیچ بیچ میں نا جو قریب ترین اگر ہمیں کوئی اردو کا ورڈ مل جائے نا, تاکہ ہمیں اس کا ترجمہ سمجھ میں آ جائے, تو پھر جو جو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ وہ آپ کو یاد رہے گا. ٹھیک ہے جی, اور ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ جو ہم نے شروع میں کی تھی, واپس اس پہ آتے ہیں کہ اللہ بادشاہ ہے, ملک ہے, ملک, اللہ کے علاوہ کسی کو شایان نہیں کہ وہ بادشاہ بنے. بادشاہ کیا ہوتا ہے, مونارک, مونارک ایک بندہ جو کہ سب اختیار میرے پاس ہے, اس کو بادشاہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں وزیر اعظم صدر ہوتے ہیں نا, یہ اس لیے کہتے ہیں کہ جی یہ جمہوریت ہے, لوگوں نے ووٹ دیے ہیں تو آپ کی رائے سے ہوگا. ایک ہوتی ہے بادشاہت, جیسے اب کچھ عرب ممالک میں ہے کہ ایک بندہ ہے جو وہ کہے بس وہی ہے, سمجھ آئی. تو بادشاہت صرف اللہ کو شایان ہے, اللہ کے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں ہے نہ بن سکتا ہے. اللہ کی زمین ہے, اس کے اوپر کیا ہوگا, اللہ کا حکم چلے گا, اللہ کا نظام چلے گا. بادشاہت کیا ہے, شرک کی ایک قسم ہے. بادشاہت کیا ہے, شرک کی ایک قسم ہے. بادشاہت ایسے ہے کہ اس کیمپ کے انچارج, فار ایگزامپل سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں, ذبی اللہ بھائی ہیں, ذبی اللہ بھائی اوپر بیٹھے ہوں اور وہ کہیں کہ نیچے ٹیبل لگوا دیں, اور ادھر حزیمہ آ کے کہے کہ جی ذبی اللہ بھائی تو اوپر ہیں, ادھر انہوں نے کہا چیئریں لگاؤ تو کوئی چیئر شیئر نہیں لگے گی, ادھر دری پہ بیٹھیں گے, یا بیٹھیں گے نہیں, ادھر کوئی نہیں آئے گا. حزیمہ نے ساتھ دو لڑکے ملا لیں اور وہ ایک ایریے پہ اپنی چلانے لگ جائے. ٹھیک ہے, تو یہ کیا کیا اس نے, حزیمہ نے جو ان کی اتھارٹی تھی اس کو چیلنج کر دیا نا اس ایریے میں. ٹھیک ہے, اس ایریے میں نافرمانی, بغاوت کر. یہ اگزامپل بادشاہت کی بھی ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام چلے گا, جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا, اور جس کو اللہ خلیفہ بنائے گا, حکمران, ذمہ دار بنائے گا, وہی ہوگا. نسل در نسل, بیٹے کے بعد
باپ کے بعد بیٹا بیٹے کے بعد اس کا بیٹا اور اس دن کی ساری طاقت حکومت یہ کیا بن جاتی ہے شرک کی قسم بن جاتی ہے اور تمام تر چیزیں خلافت کے علاوہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے دور میں تھی اس کے علاوہ ہر چیز جو ہے اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام نہیں ہوگا چاہے وہ جمہوریت ہے چاہے وہ بادشاہت ہے چاہے وہ کوئی اور نظام ہے وہ کیا بن جائے گا شرک کی قسم ہے اللہ کی زمین پر اللہ کو چیلنج ہے نعوذ باللہ کوئی انسان کہہ دیتا ہے کہ میرا سب کچھ ہے خیر اللہ کیا ہے بادشاہ ہے تو اللہ تعالیٰ کا سسٹم ہے اسلام اسلام کیا ہے سسٹم اللہ کا سسٹم ہے اللہ کا نظام ہے تو اسلام اگر حکومت میں نہیں ہے ایک منٹ وہیں پہ رکھیں بات میں ذرا کمپلیٹ کر لوں تاکہ شور کم ہو سب لوگ ادھر دھیان دیں اگر اسلام حکومت میں نہیں ہے اس کے پاس طاقت نہیں ہے اختیار نہیں ہے اللہ کے نافرمان کو سزا دے نہیں دے سکتا تو وہ نعوذ باللہ من ذالک بڑے سخت الفاظ میں کہنے لگا ہوں وہ نصرانیت تو ہو سکتی ہے یہودیت تو ہو سکتی ہے مجوسیت تو ہو سکتی ہے شرک تو ہو سکتا ہے کفر تو ہو سکتا ہے الہاد تو ہو سکتا ہے اسلام نہیں ہے اسلام کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام ٹھیک ہو گیا تو آج اسلام ہے کہیں پھر اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام پوری دنیا میں کہیں بھی نافذ نہیں ہے اس کا مطلب ہے پوری زمین شرک سے بھری ہوئی ہے ٹھیک لیکن اللہ کا تو وہ تو اللہ ہے بادشاہ ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے زمین اس کی ہو بندے اس نے بنائے ہوں کھانا وہ دیتا ہو بارش وہ برساتا ہو شمائل کو پانی وہ پلائے چائے ہمیں وہ پلائے بلڈنگ اس نے بنوائی بجلی کے بل کا وہ انتظام کرواتا ہے بجلی وہ پروڈیوس کرواتا ہے نہریں وہ بہاتا ہے پہاڑ اس نے کھڑے کیے جانور اس نے پیدا کیے مخلوقات اس نے پیدا کی ہمارے ماں باپ کو اس نے بنایا ہمیں اس نے بنایا حکومتیں وہ دیتا ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پوری زمین پر اللہ کی نہ چلے یہ ہو سکتا ہے بھلا ہو سکتا ہے اب یہ ناظم صاحب اس کو عزیمہ کو تھوڑی دیر ادھر کرنے کرنے دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب تھوڑا ہی ہے کہ عزیمہ کو لگے کہ بس ٹھیک ہے سب میرا ہے یہاں پہ ادھر مجھے کوئی نہیں چھیڑ سکتا تو ناظم صاحب کے دیکھنے کی دیر ہے کہ اب میں آتا ہوں تیری طرف ناظم صاحب نے عبداللہ اور سلمان کو بھیجنا ہے تو عزیمہ کہ جو یہاں کی سلطنت ہے پانچ منٹ میں کرتا ہوں ٹھیک ہے ساتھ دو دو پڑھیں گی بھی ٹھہرو ذرا میں نے تمہیں کہا کرسیاں لگواؤ تو تم ادھر کیا کر رہے ہو اور جتنی دیر کرسیاں نہیں لگوائی اس کی سزا بھی ملے گی اور امی ابو کو فون بھی جائے گا ٹھیک ہے دو تین پڑھیں گی بھی صحیح ہے نا تو یہ جو زمین پہ اس وقت ہو رہا ہے یہ تو بادشاہت بھی نہیں ہے حکومت بھی نہیں ہے تو تھوڑا سا اختیار ہے تو یہاں پہ نہیں ہو سکتا تو اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام نہیں ہے یہ کیسے نہیں ہو گیا یہ بس ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ذرا انسانوں کو ڈھیل دی ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بڑا کلیئر بتا دیا ہے قیامت سے پہلے زمین کے ہر کچے اور پکے گھر میں اسلام داخل ہو کے رہے گا پوری زمین پر چاہے امریکہ ہو چاہے یورپ ہو چاہے افریقہ ہو چاہے یمن ہو چاہے یونان ہو چاہے مصر ہو چاہے ایران ہو چاہے پاکستان ہو چاہے ہندوستان ہو چاہے کوئی مندر ہو کوئی کلیسا ہو سب جگہ پہ اسلام داخل ہو اور یہ قرآن آیا ہے اس لیے صحابہ نے جو کام شروع کیا تھا وہ زمین کی بساط دنیا کی بساط لپیٹے جانے سے پہلے وہ جو بریکٹ اوپن ہوا تھا وہ بریکٹ کلوز ہوگا اور یہ قرآن جیسے اس قرآن نے پہلے نافذ کروایا تھا اللہ تعالیٰ کے کلام کے مطابق پوری انسٹرکشنز کے ساتھ کہ یہ لو مکہ اور مدینہ میں اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم ہو گیا اسی طرح یہ قرآن اسی لیے ہے کہ یہ اب بریکٹ کلوز کروائے انہی احکامات کے تحت تو لہٰذا جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اس ترتیب سے دیکھیں گے تو پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ یہ ہم آپ لوگوں میں سے اکثر کو پتہ ہے کہ ہم اس کو اچھی طرح سٹڈی کر چکے ہیں بچوں کو بھی تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ
अहदीस से और हमें उन चीज़ों से ये पता चलता है, बिल्कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रिसाइज वक्त भी बताया हुआ है कि यही सदी और यही चंद दहाइयाँ हैं जिनमें ये होना है। ठीक है, क़यामत की अलामत सुगरा पूरी हो चुकी हैं तमाम। खैर, तो अब हम साथ साथ ये देखेंगे और सीखेंगे कि अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे इम्प्लीमेंट किया था, अब ये मैं और आप कैसे करेंगे। हो जाएगा, अल्लाह ताला के कलाम को समझने से मुझे और आपको पता ही नहीं चलेगा कि होने लग जाएगा इंशाल्लाह। ये जो बुनियादी बात थी कुरान के बारे में समझना, ये बहुत ज़रूरी थी कि कुरान समरी क्या है, कि कुरान अल्लाह का कलाम है, मखलूक नहीं है। क्या है जी? मखलूक नहीं है। दूसरी बात क्या है, कुरान का मेन टॉपिक क्या है, सबसे अहम जो कुरान में मैसेज है वो क्या है? शिर्क से बचे, शिर्क से। तीसरी बात कि कुरान का मकसद क्या है, क्यों आया? नाफिज होने के लिए, अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम। ठीक है जी, तीन लेसन याद देंगे। पहला लेसन, कुरान कलाम है और कलाम ज़ात का मज़हर होता है, अलग नहीं होता। ठीक है, जब आप कुरान पढ़ रहे होते हैं जैसे आप बकायदा अल्लाह ताला से बात करें। दूसरी बात, कुरान का मेन टॉपिक क्या है? शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा, शिर्क को मिटाने के लिए आया है। और तीसरी बात कि कुरान का मकसद नुज़ूल क्या है? अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम करना, अल्लाह की हुकूमत कायम करना। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली। अल्लाह ताला अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और जो कमी रह गई है अगर कोई, तो अल्लाह ताला उससे दरगुज़र।